Morning students, I am Pawan Kumar Sharma. I am lecturer in physical education, presently posted at Kumar Girls High Secondary School, Poonch. As we know, the whole world is suffering from COVID-19, and the initiative has been taken from Director School Education, Jammu and Kashmir, for giving students online lectures so that their studies may not be hampered due to the lockdown. So today I am here just to deliver a lecture on physical education for the class 11th, and the first chapter, the first unit of 11th class is concept of physical education. I will speak in English as well as in Hindi so that all the students may get understand the main purpose of this class. So, the most important thing is that it's very important for you to know about the concept of physical education, because all of you are new to this subject. So, physical education means, yeah, its concept is that right from the beginning, when we are born, not from the birth, even when we are in the womb, so we start our body movements. The mother can feel that movements, kicking movements, hand movements, the body movements. So the physical education, the physical activities itself started from the womb of the mother. So the main concept of physical education is that nowadays we can see that we have a lot of connectivity in our life. As we know, the science, technology has increased so much that our physical activity has become very low. So, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में या हमारे बॉडी के सिस्टम्स जो हैं वो प्रॉपर वर्क नहीं कर पाते एंड वी आर प्रोन टू डिजीजेस एंड इलनेस. सो पहले हम एंशिएंट टाइम्स में देखें, जो एंशिएंट कॉन्सेप्ट था फिजिकल एजुकेशन का, उस टाइम पे अगर आप उपनिषद या वेद पढ़ेंगे तो उसमें ये है कि योगा की प्रक्रिया काफी टाइम पहले से हमारे संस्कृति में भी है और इस वर्ल्ड में चल रही है. काफी सारी गेम्स ऐसी थी जो एंशिएंट में खेली जाती थी, चैरिट रेसेस थे, आर्चरी थी, शॉर्ट फाइटिंग थी. तो ये सब कॉन्सेप्ट जो है एंशिएंट से ही चला आ रहा है, लेकिन उसमें स्लोली एंड ग्रेजुअली उसमें जो मॉडिफिकेशन की गई है. और अभी जो मॉडर्न कॉन्सेप्ट है फिजिकल एजुकेशन का वो यही है कि हमें अपनी बॉडी को फिट कैसे रखना है, हमें अपनी बॉडी के सिस्टम्स को कैसे प्रॉपरली वर्क करना है थ्रू फिजिकल एक्टिविटीज एंड थ्रू फिजिकल एजुकेशन. सो द फर्स्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज द मीनिंग ऑफ फिजिकल एजुकेशन. एज यू कैन सी दैट द फिजिकल एजुकेशन इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ टू वर्ड्स, फिजिकल एंड एजुकेशन. Physical defines to body. Body means a different body structure, body functions, different types of functions, components of physical fitness, strength, endurance, flexibility, coordination, and speed. All these are related to the physical. And the second is education. Education is a learning process. The meaning of education in dictionary meaning of education is to learn. It's a learning process. We start from right from the birth and ends with the last breath. So that if we combine these two words, to hame iska ek broader meaning milega. That is, physical education means the knowledge of the body, the knowledge of the own body through participation in physical activities. कि हमें अपने body के related कोई भी knowledge मिलना, but वो knowledge कैसे मिलना? आप जब physical activities में या physical education के programs में participate करेंगे, the knowledge you get from there, that is the education that we get from physical education. So the whole meaning of physical education is to get the knowledge by the participating in physical activities of different types and different games and different programs of physical education. That is the meaning of physical education. So
The most important and the point in the meaning of physical education is that, see, if आप अगर जो academic बाकी जो subjects हैं, physical education is also an integral part of education, but जो बाकी subjects हैं, जैसे आपके medical के subject हैं, या आपके arts के subject हैं, या जो भी बाकी जो subject हैं, उनमें हम जो knowledge gain करते हैं, that is within the four walls. आप classroom के अंदर बैठ के ही वो knowledge gain कर रहे हैं. But in physical education, हम लोग outdoor activities में participate करते हैं और knowledge gain करते हैं. So this is the most important part. इस physical education में आप लोग पढ़ोगे कि हम लोग different types की जो knowledge gain करते हैं, that is not confined to the four walls of the classroom. आप outdoor activities में भी participate करेंगे और आप वहाँ से बहुत ज़्यादा जो knowledge आप gain करोगे, वो हम लोग next choice का the point है, उसमें हम लोग study करेंगे. Similarly, physical education का meaning जो है, वो भी time to time उसमें changes आ रहे हैं. Different authors में, different physical educationists में, different psychologists में, different physiologists में अलग से अपने physical education की definition दी है. तो वो आप Google पे या किसी पर research करके आप देखते हैं, ample आपको definitions वहाँ से मिल जाएंगी, जिसमें different authors ने physical education को different way में define किया है. तो our next point in this chapter is objectives of physical education. So the main objective of physical education, you can see that the objectives of physical education are so many objectives are there, but few are very important objectives. जो आप पढ़ोगे और आपको बहुत ज़्यादा concept clear होगा physical education का, कि physical education आपको introduce क्यों करवाएगी, आपके school की, आपके syllabus के curriculum में क्यों लाएगी. जब आप ये objectives पढ़ोगे तो you will clear. The first objective is physical development. जैसे कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि physical education के meaning में ही physical means your body. तो foremost objective of physical education is to keep the health of an individual in a proper way. और जो उसकी फिजिकल डेवलपमेंट्स हैं, से ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जो उसकी होती है, वो एक प्रॉपर वे में है. उसकी ऑलराउंड डेवलपमेंट हो, उसमें जो फिजिकल डेवलपमेंट में आप वी कैन सी दैट कि उसका फिटनेस सिस्टम्स इलनेस, तो ये कुछ मेन कंपोनेंट्स हैं जो फिजिकल डेवलपमेंट के अंदर कवर होते हैं. फर्स्ट इज फिटनेस, कि आप फिजिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करें और फिजिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने के बाद आपका जो फिटनेस लेवल है वो इतना है कि आप अपने डे टू डे लाइफ की जितनी भी रूटीन्स है वो प्रॉपर वे में कर पाए, और जो आपकी सरप्लस एनर्जी बचती है पूरे दिन के वर्कआउट करने के बाद, वो आप किसी भी और एक्टिविटीज में आप अपने यूज कर पाओ, दैट इज आपका वो फिटनेस को मेंटेन करते हैं. डिफरेंट सिस्टम ऑफ द बॉडी, हमारे जितने भी सिस्टम्स हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम, नर्वस सिस्टम, उस सब सिस्टम्स को प्रॉपर वे में फंक्शन करने के लिए हमारा जो फिजिकल एजुकेशन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है. और इलनेस, जितनी भी डिजीजेज हैं उससे हमें अगर फ्री रखेगा तो ऑब्वियस है जो हमारा फिजिकल डेवलपमेंट होगा वो एक प्रॉपर वे में रहेगा. Second is social development. Social, as we all know, कि human beings are social animals. अब social की social development कैसे होगी जब आप physical activity के programs में participate करेंगे? See, physical activities की activities में जब आप participate करते हो तो उसमें
अगर एक एक्टिविटी होती है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होगी तो डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट के एरिया से वहां पे स्टूडेंट्स आएंगे जो आपके साथ उस कंपटीशन में उस एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करेंगे। तो जब आप स्टेट लेवल पे खेलने के लिए जाओगे तो स्टेट के डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट आएंगे, डिफरेंट एरियाज आएंगे, वहां से बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे होंगे। जब आप नेशनल लेवल पे जाकर रिप्रेजेंट करोगे तो बहुत से स्टेट्स जो डिफरेंट स्टेट्स है वहां से बच्चे आके आपके साथ पार्टिसिपेट करेंगे उस फिजिकल एक्टिविटीज के प्रोग्राम में। तो जो सोशल एट्रीब्यूट्स हैं या सोशल क्वालिटीज हैं वो आप में डेवलप होंगी। सोशल क्वालिटीज में वी कैन से दैट ऑनेस्टी, सिंपैथी, कोऑपरेशन, एक हेल्पिंग हैंड किसी के लिए। तो आपके अंदर जो सोशल क्वालिटीज होंगी वो भी डेवलप होंगी जब आप फिजिकल एक्टिविटीज प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करेंगे। सपोज आप किसी एक प्रोग्राम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, आप जीत रहे हो, आप उस एक्टिविटी में उस कॉम्पिटिशन उस मैच में जीत रहे हो, दूसरा टीम हार रही है, तो यू कैन सी दैट कि आप टीम में भी देख, आप मैचेस में भी देखते हो, टीवी में भी देखते हो कि लोग हारने के बाद भी एक दूसरे के साथ हैंडशेक करते हैं, उनको प्रेज करते हैं, जो हार गए तो उनको कुछ गुड विशेस कहा जाता है कि नेक्स्ट मैच में आप अच्छा खेलिए। तो ऑल दीज आर द सोशल क्वालिटीज जो आप में डेवलप होती है थ्रू फिजिकल एजुकेशन के जो प्रोग्राम्स और जो डिफरेंट कॉम्पिटिशन्स होते हैं उसके थ्रू आप में ये फिजिकल एक्टिविटीज के लिए जो सोशल जो एट्रीब्यूट्स हैं वो आप में आते हैं। साइकोलॉजिकल थर्ड वन इज साइकोलॉजिकल डिवाइड। साइकोलॉजिकल मीन्स आपके जो मेंटल स्टेट है, जो आपके हम लोग आप ऐसे कर सकते हैं, आपका एंगर, आपका एग्रेशन, आपका इमोशंस और बर्स, आपका खुश होना, आपका रोना, ओके, ये ऑल दीज ऑल कम अंडर साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ एन ह्यूमन बीइंग। तो जब आप किसी भी एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करते हैं तो आप साइकोलॉजिकली आपकी इम्प्रूवमेंट बहुत ज़्यादा होगी, आप मेंटली ज़्यादा स्ट्रांग होंगे। हम लोग कई बार ऐसे एग्जाम्पल कोट करते हैं कि कोई भी एक्टिविटीज में अगर कोई प्लेयर पार्टिसिपेट करता है तो अगर एक मैच में वो हार भी जाता है, क्रिकेट एक एग्जाम्पल है, तो कोई अगर विराट कोहली एक मैच में रन नहीं कर रहा तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो साइकोलॉजिकली डिप्रेस हो जाएगा, वो स्ट्रॉन्गली कम बैक करते हैं। कोई भी प्लेयर है किसी भी गेम का, आप फुटबॉल में रह लीजिए, रोनाल्डो है, एक मैच में अच्छा नहीं खेलेगा लेकिन नेक्स्ट मैच हो सकता है वो टीम गोल कर जाए, तो ऑल दीज आर साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट के वो हारने के बाद भी खुद को डीमोटिवेटेड नहीं होने देते और खुद को उस लेवल पे उस मोटिवेशन लेवल पे रखते हैं कि नेक्स्ट मैच में फिर से कम बैक कर सकते हैं। सेकेंडली आप मैचेस में देखते हैं स्लेजिंग होती है क्रिकेट में, बॉलर बैट्समैन को बीट करने के बाद उसको स्लेज करते हैं कुछ बोलेगा लेकिन बैट्समैन थोड़ा कूल एंड काम नेक्स्ट बॉल के लिए वो फेस करने के लिए रेडी रहते हैं, तो वो साइकोलॉजिकली इतने स्ट्रांग हो जाते हैं वो प्लेयर या आप अगर फिजिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करो, क्योंकि आप अपने इमोशंस को कंट्रोल करके रख सकते हो, आप अपनी एंजाइटी को कंट्रोल करके रख सकते हो, आप अपने एग्रेशन को कंट्रोल करके रख सकते हो। ऑल दीज आर द फिजिकल साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स जो कि फिजिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करने के बाद उसमें और ज्यादा डेवलपमेंट होगी और आप मेंटली बहुत ज्यादा स्ट्रांग होंगे, आपका डिसीजन मेकिंग अच्छा होगा। कोई भी आप अनटूवर्ड कोई ऐसा इंसिडेंट है जिसमें आप स्टक हो जाते हैं, उस सिचुएशन से खुद को कैसे बाहर निकालना है, क्योंकि आप अगर मेंटली स्ट्रांग होंगे तो तभी आप उस सिचुएशन से बाहर निकल सकते हैं। तो फिजिकल एजुकेशन आपको साइकोलॉजिकली इतना स्ट्रांग और इतना मोटिवेटिंग कर देता है कि आप किसी भी सिचुएशन को, ना कि स्पोर्ट्स बल्कि स्पोर्ट्स के बाहर जब आप अपनी लाइफ में जाओगे, सोसाइटी में जाओगे, तो आप उस सिचुएशन को ओवरकम कर पाओगे विदाउट एनी प्रॉब्लम। नेक्स्ट पॉइंट इज मॉरल डेवलपमेंट। द मॉरल डेवलपमेंट रेफर्स टू कि आप किसी के साथ कुछ भी गलत ना करें। आप अगर हम लोग अगर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज की बात करें तो वी कैन कॉल दैट कि स्पोर्ट्स मॉरल डेवलपमेंट में स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जो होता है वो आपने आएगा, दूसरों की हेल्प कैसे करना है ड्यूरिंग द गेम। आपने देखा होगा कई बार मैचेस में या फिजिकल एक्टिविटीज में किसी को इंजरी हो जाती है ऑन ग्राउंड पे, तो जो साथ वाली दूसरी टीम का प्लेयर होगा वो आके उसको हेल्प करता है, उसको ग्राउंड से उठाएगा या उसको किसी भी तरह की जो हेल्प जरूरत होगी इमीडिएटली सबसे पहले वो आएंगे, इससे पहले कि फर्स्ट एड का टीम आता है या डॉक्टर आता है।
तो ऑल दीज आर द मॉडल डेवलपमेंट. मैचेस में आप देखेंगे, जैसे मैंने पहले कहा कि आप हार भी जाते हैं तो आप दूसरी टीम पर अपलोड करते हैं, और जो टीम जीती होती है वो इस तरह का कुछ एक्शंस नहीं करते कि दूसरी टीम को एम्बैरेसिंग फील हो. तो जब आप फिजिकल एक्टिविटीज की प्रोग्राम से पार्टिसिपेट करते हो तो मॉरली आप खुद भी डेवलप करोगे, और आप जिस टीम में खेल रहे हो, जिस इन्वायरमेंट में खेल रहे हो, तो उसमें आप अपने साथ अपने प्लेयर्स को भी मॉरली डेवलप कर सकते हो. फिफ्थ वन इज इंप्रूवमेंट ऑफ नॉलेज. जब आप फिजिकल एक्टिविटीज के प्रोग्राम में या को करिकुलर एक्टिविटीज के प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करते हो, चाहे वो से सिंगिंग कंपटीशन है, चाहे वो कल्चरल प्रोग्राम है, चाहे वो स्पोर्ट्स की एक्टिविटीज है, चाहे कोई और ऐसा प्रोग्राम हो जो फिजिकल एक्टिविटीज या फिजिकल एजुकेशन के रिलेटेड हो, तो आप उसमें नॉलेज भी बहुत गेन करते हो. से सपोज आप मैं क्रिकेट का प्लेयर हूँ या मैं हॉकी का प्लेयर हूँ, तो आई एम प्लेइंग हैंडबॉल या आई एम प्लेइंग टेबल टेनिस. तो जब मैं टेबल टेनिस प्रोग्राम उस एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट करूंगा तो आई केम टू नो के व्हाट आर द रूल्स एंड रेगुलेशन ऑफ दैट गेम. जब आप रूल्स एंड रेगुलेशन उस गेम पे समझोगे तो दैट मीन्स यू आर गेटिंग समथिंग न्यू, सम न्यू नॉलेज. सिमिलरली जो भी फिजिकल एजुकेशन प्रोग्राम के अंदर अगर आप फर्स्ट एड के प्रोग्राम्स होते हैं, माउंटेनियरिंग के प्रोग्राम्स होते हैं, स्कीइंग के प्रोग्राम्स होते हैं, हेल्थ एंड हाइजीन्स के प्रोग्राम करते हैं, तो जब आप उस प्रोग्राम्स में पार्टिसिपेट करोगे या उस करिकुलर में पार्टिसिपेट करोगे तो आपकी जो नॉलेज होगी रिगार्डिंग द डिफरेंट एरियाज जो हमारी लाइफ में हैं, तो आप उस नॉलेज को भी इम्प्रूव कर सकते हैं, और आपको वो नॉलेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी जब आप अपनी नॉर्मल लाइफ में फिजिकल एक्टिविटीज के बाद में जाओगे. सपोज एग्जाम्पल है, अगर आप को हेल्थ एंड हाइजीन के बारे में अगर फिजिकल एजुकेशन प्रोग्राम के अंदर पता चल रहा है तो आप अपनी हाइजीन भी बेटर कर पाओगे, और आप जिस घर में रह रहे हो अपने भाई बहन छोटे या मोहल्ले में, तो आप उनको भी हाइजीन के बारे में जब बताओगे तो डेफिनेटली जो हाइजीन का प्रोग्राम, जो हाइजीनिकली कंडीशन रहेगी वो बेटर होगी. तो वो नॉलेज आप किसी और को भी इम्पोर्ट कर सकते हैं. इसी तरह अगर आपको फर्स्ट एड की नॉलेज है, फर्स्ट एड के प्रोग्राम से पार्टिसिपेट कर रहे हो, तो आप फर्स्ट एड कैसे देते हैं, कौन सी इंजरीज होती है जो मेडिकल एमरजेंसीज में आप किसी को दे सकते हैं, या नेचुरल डिजास्टर्स में आपको फर्स्ट एड किसी को दे सकते हैं और किसी की लाइफ भी सेव कर सकते हैं. तो दीज आर द फाइव मेन ऑब्जेक्टिव्स ऑफ फिजिकल एजुकेशन एज वी कवर इन दिस चैप्टर एंड दिस टॉपिक. So today we have covered the introduction of the physical education, what are the meaning of the physical education, definition of the physical education, and the objectives, the main objectives of the physical education. So guys, if you have any problem, agar aapko kuch bhi doubts hai regarding what I have taught now, you can call me or you can WhatsApp me on the following numbers at any time. क्योंकि अगर आज आपको इसके डाउट्स क्लियर होंगे तो होपफुली जब हम लोग की क्लासेस प्रॉपर वे में रन होंगी तो आपको उतनी ज्यादा फिजिकल एजुकेशन के रिलेटेड आपको प्रॉब्लम नहीं होगी. दीज आर द माय कॉन्टैक्ट नंबर 9419135468 9